आज मैं तुझे बताऊंगा कि बड़े एडिटर्स अपनी वीडियो में ऐसे साउंड इफेक्ट्स कहां से लगाते हैं। कहाँ से लगाते हैं? ऐसे साउंड इफेक्ट्स लगाने के बाद तेरी वीडियो भी प्रोफेशनल लगेगी। अरे इसका यूज तो मुझे भी करना होगा, तो अब बताओ कैसे करूँ? सबसे पहले कैपकट में अपनी वीडियो को इंपोर्ट कर लेना। ऑडियो पर जाके साउंड इफेक्ट्स पे जाना और यहाँ पर तुझे काफी सारे साउंड इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे जिसे तुम अपनी वीडियो में ऐड कर सकती हो। ये तो सिंपल है, बट अगर और भी ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स यूज करने हो तब क्या करूँगी? उसके लिए कमेंट करो एफएक्स और 100 से भी ज्यादा ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स का लिंक आपके डीएम में पहुंच जाएगा। और फॉलो जरूर से कर लेना, नहीं तो लिंक नहीं मिलेगा।